कैसे डेंटिस्ट आइडेंटिफाई कर सकता है कि खराटे लेता है ये इंसान? मैंने जैसे आपको बताया, डेंटिस्ट 2 तरीके से आइडेंटिफाई करता है कि जब वो ओरल कैविटी को एग्जामिन करता है तो आप डीप डाउन पीछे टंग के देखते हैं कि अगर उसकी पेशेंट की जीभ जो एबनॉर्मल है, लाइक लार्जर साइज ऑफ द टंग इज देयर, जो आपने दिखाया अभी, और बंदा ओबेस है, ओबेस मीन्स उसकी बॉडी में फैट ज्यादा है, गला जैसे उसका बड़ा है, तो उन केसेस में और आप सिंपली देखने के बाद पेशेंट को सवाल करते हैं कि आप रात को खराटे तो नहीं लेते हैं। तीसरा जो मेन इशू होता है कि उसका जॉ साइज जो है वो छोटा है। जब जॉ साइज छोटा होगा तो जबड़ा पीछे होगा, जब जबड़ा पीछे होगा तो टंग फॉल बैक करती है, बट इट कैन बी करेक्टेड। करेक्ट हो सकती है? हाँ, कैसे?